तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हेलो वन थैंक्स टू चैनल में। अगर आप हमारे चैनल पे नए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। आज हम बात करेंगे पबजी मोबाइल में स्पीकर और माइक ग्लिच क्यों कर रहे हैं। वो ज़्यादातर जियो वाली सिमों में ग्लिच करता है, तो उसको आप ऑन कैसे करें, मतलब काम करना कैसे चालू करें। तो उसके लिए हमें सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाना होगा। हर एक एप्लीकेशन की ज़रूरत है। जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो उसको फिर ओपन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। फिर आप उसको कनेक्ट कीजिए। ये बहुत जल्दी कनेक्ट हो जाता है। अब हम अपना पबजी ओपन कर लेते हैं। अभी हमने वो ऐप डिस्कनेक्ट कर दिया। पहले आपको दिखा देते हैं माइक से आवाज़ आ रही है या नहीं। तो आपको पता होगा, जब अगर कोई बोलता है तो इन पे माइक का निशान आता है, लेकिन इस टाइम माइक का निशान नहीं आ रहा है। तो चलिए होम स्क्रीन पे हम अपने चलते हैं। तो उस ऐप को कनेक्ट होने के बाद हम अपना पबजी ओपन कर लेते हैं। तो हम आ चुके हैं अपने पबजी के होम स्क्रीन पे। अब गेम को प्ले करते हैं। हेलो हेलो हेलो, आप देख सकते हैं इन पे हमारा आ रहा है माइक बनके। हेलो हेलो हेलो, आपने देखा इन पे हमारा माइक बनके आ रहा है। हेलो हेलो, आप देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।